ये जो हमारा कूलर है, ये चिलर का जो ऑपरेटर है, देखिए इसमें किस तरीके से पानी निकल रहा है। ये देखिए, ये लिक्विड लाइन है हमारा। लिक्विड लाइन से पानी वापस नीचे निकल रहा है, क्योंकि यहाँ पे लिक्विड लाइन यहाँ पे कूलर में इन करता है और बाद में सक्शन लाइन से गैस यहाँ से रिटर्न होता है। तो बीच में कुछ ट्यूब्स हमारे लीक हैं, इसकी वजह से शेल से ट्यूब में पानी मिक्स हो रहा है और मिक्स होकर यहाँ लिक्विड लाइन से निकल रहा है। तो पिछले वीडियो में मैंने आपको खोल के पूरा दिखाया था और अभी मैं आपको इसको सही करके दिखाऊंगा कि ये कैसे सही होता है और हम इसमें क्या क्या करेंगे। ये सारी डिटेल्स आपको इस वीडियो में मिलेगी, तो इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखें, स्किप ना करें। वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल नोटिफिकेशन पर क्लिक करके ऑल पर सेलेक्ट कर दें। अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। तो मैं आपको अभी रिपेयर करके लाइव दिखाने वाला हूँ।